હેલો વિદ્યાર્થી મિત્રો એજ્યુકેકનો ચેનલમાં આપનું સ્વાગત છે આજે આપણે શીખીશું ધોરણ સાત વિષય હિન્દીની સ્વધન પોથીનો પાઠ આઠ દોહા અષ્ટક પાઠ આઠના સ્વૈધન પોથીના તમામ પ્રશ્નોના જવાબની અહીં આપણે સમજ મેળવીશું આ વિડીયોનો હેતુ વિદ્યાર્થીઓ માત્ર સરળતાથી સમજીને લખી શકે તે માટેનો છે તેથી વિદ્યાર્થી મિત્રો દરેક પ્રશ્નોના જવાબ વિડીયોમાંથી જોઈને લખવાને બદલે તમારા વિચારો મુજબ જવાબ લખવા પણ જરૂરી છે તો ચાલો શીખીએ પાઠ આઠ દોહા અષ્ટક प्रश्न नंबर एक निम्नलिखित प्रश्नों के सही विकल्प चुनकर चौरस में सही का निशान कीजिए सवाल नंबर एक शब्दार्थ की गलत जोड़ पहचानिए अं चार ऑप्शन जवाब थे साचो शे। भस्म तो कचरा एक गलत जोड़ी है बे हिलमिल चलना मुहावरे का सही अर्थ होता है सही अर्थ होता है सहयोग करना त्रण अनाज फटने का छाज शब्द समूह के लिए एक शब्द तो सुप बाद, तुलसी हाय गरीब की कबू न खाली जाए मुए ढोर के चाम से भस्म हो जाए इस दोहे से जो सीख नहीं मिलती है इसे ढूंढिए जवाब तो हमें गरीबों की मदद करनी चाहिए पांच सही शब्द ढूंढिए सुजानी त्यार पछी प्रश्न नंबर बे निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए सवाल नंबर एक सज्जन लोग अपनी संपत्ति का उपयोग कैसे करते हैं सजन लोग दूसरों का भला करने में अपनी संपत्ति का उपयोग करते हैं वे हम गरीब लोगों की मदद कैसे कर सकते हैं हम गरीब लोगों के बच्चों को पढ़ाकर उनकी मदद कर सकते हैं हम पढ़ाई में आने वाली उनकी समस्याएं दूर करें त्यारबाद सवाल नंबर त्रन तुलसीदास सबसे हिलमिल कर रहने को क्यों कहते हैं तुलसीदास सबसे हिलमिल कर रहने को कहते हैं क्योंकि उससे हमें सुख शांति और सुरक्षा मिलती है तरबाद सवाल नंबर रहीम प्रेम का धागा तोड़ने से क्यों मना करते हैं प्रेम का धागा बहुत नाजुक होता है उसे खींचने से वह टूट जाता है एक बार टूट जाने पर फिर वह जुड़ता नहीं अगर जुड़ता भी है तो उसमें गांठ फट जाती है उसमें पहले जैसे संबंध की मधुरता नहीं रहती इसीलिए रहीम प्रेम का धागा टूट न जाए इसका ध्यान रखने के लिए कहते हैं सवाल नंबर पाँच साधु पुरुष कैसा होना चाहिए क्यों साधु पुरुष सुप जैसे स्वभाव वाला होना चाहिए सुप फटकते समय अच्छे चीज को अपने पास रख लेता है और कचरे को बाहर फेंक देता है उसी तरह साधु को सारयुक्त वस्तु ग्रहण करनी चाहिए और निस्सार वस्तु छोड़ देनी चाहिए सवाल नंबर छः कबीर जी लालच को क्यों बुरी चीज़ कहते हैं जवाब थे लालच व्यक्ति की बुद्धि और उसके विवेक को नष्ट कर देता है मक्खी लालच के कारण गुड़ पर बैठती है और उसमें पस जाती है फिर वह पछताती है पर उसमें से निकल नहीं पाती उसी तरह जो व्यक्ति लालच में पड़ता है वह अंत में पछताता है इसीलिए कबीर जी लालच को बुरी चीज कहते हैं सवाल नंबर सात गरीब की हाय के लिए कौन सा उदाहरण दिया गया है गरीब की हाय के लिए लुहार की धोकनी का उदाहरण दिया गया है धोंकनी मरे हुए जानवर के चमड़े से बनती है धोकनी से निकली हुई हवा आग को तेज करती है उससे लोहा भी भस्म हो जाता है गरीब की हाय धोकनी से निकली हुई हवा की तरह होती है वह बद्दुआ बनकर हमारा सर्वनाश कर देती है प्रश्न नंबर त्रन नीचे दिए गए दोहों का भावार्थ लिखिए एक तुलसी इस संसार में भांति भांति के लोग सबसे हिलमिल चाहिए नदी नाव संजो तुलसीदास जी कहते हैं कि इस संसार में तरह तरह के लोग हैं हमें सबके साथ हिल मिल कर रहना चाहिए जैसे नदी और नाव का संयोग रहता है सवाल नंबर बे रहमन धागा प्रेम का मत तोड़ो चटकाए टूटे से फिर ना जुड़े जुड़े गांठ पड़ जाए रहीम जी कहते हैं कि प्रेम के धागे को खींचकर कर एटले कि झटके से मत तोड़ डालो यह एक बार टूट जाने पर फिर जुड़ता नहीं और जुड़ता भी है तो उसमें गांठ पड़ जाती है प्रेम में पहले जैसी मिठास नहीं रहती बड़ा हुआ तो क्या हुआ जैसे पेड़ खजूर पंथी को छाया नहीं फल लगे दूर। बड़ा होने से ही किसी का महत्व नहीं बढ़ जाता खजूर का पेड़ बहुत बड़ा है पर उसके बड़े होने से क्या लाभ उससे मुसाफिर को छाया नहीं मिलती और फल भी बहुत ऊंचाई पर लगते हैं। प्रश्न नंबर चार निम्नलिखित दोहों का गान कीजिए और समझिए आपेला दोहा गा छा તમે તમારા વર્ગ શિક્ષક શ્રી પાસેથી અથવા તમારા મિત્રો પાસેથી તમારા ઘરે કોઈને આ દોહા ગાતા આવડતું હોય તો તેમની પાસેથી સાંભળી શકો છો ત્યારબાદ પ્રશ્ન નંબર પાંચ નિમ્નલિખિત વાલે દોહો કે પ્રશ્ન ચાર મેસે ઢૂંઢ કર લીખીએ આપેલો ભાવાર્થને આધારે આપણે દોહો લખવાનો છે એક રહીમ જે કહેતે હૈ કે દૂસરો માંગને વાલે લોકો કા મરા હુઆ જાનો આગે કહેતે કે વો લોકો પહેલે મર ચુકે હૈ जो मांगने पर अपने मुंह से ना निकालते हैं यानी कि कुछ देते नहीं, तो दुहो वे न मर चुके जे कहाँ मांगन जाही उनके पहले वे मुए जिन मुख निकसत नाही त्यारीजू मंत्री वैद्य और गुरु यादि किसी आशा में प्रिय बोलने लगे तो समझना चाहिए कि जल्दी ही राजधर्म और शरीर का नाश हो जाएगा सचिव वैद्य गुरु नीति जो प्रिय बोल ही भय आस राजधर्म तन नीति कर होय बेहिंगनाश चीजु हमें भगवान से यह प्रार्थना करनी चाहिए कि हमें इतना दीजिए जिससे कुटुंब परिवार का पालन पोषण हो और घर आए साधु संत गरीब कभी भूखा न जाए साई इतना दीजिए जामें कुटुंब समाये मैं भी भूखा ना रहूँ साधु ना भूखा जाए प्रश्न नंबर छः नीचे दिए गए विषय इतले कि पंक्तियों के बारे में लिखना है कबीर कबीरदास या कबीर साहब जी पंद्रहवीं सदी के भारतीय रहस्यवादी कवि और संत थे वे हिंदी साहित्य के भक्तिकालीन युग में परमेश्वर की भक्ति के लिए एक महान प्रवर्तक के रूप में उभरे इनकी रचनाओं ने हिंदी प्रदेश के भक्ति आंदोलन को गहरे स्तर तक प्रभावित किया उनका लेखन सिखों के आदि ग्रंथ में भी देखने को मिलता है बे तुलसीदास गोस्वामी तुलसीदास हिंदी साहित्य के महान भक्त कवि थे रामचरित मानस इनका गौरव ग्रंथ है इन्हें आदिकाव्य रामायण के रचयिता महर्षि वाल्मीकि का अवतार भी माना जाता है तरण रहीम अब्दुल रहीम खान ए खान या रहीम एक मध्यकालीन कवि सेनापति प्रशासक आश्रयदाता, दानवीर कूटनीतिघ्न बहुभाषाविद कला प्रेमी एवं विद्वान थे वे भारतीय सामाजिक संस्कृति के अनन्य आधारक तथा सभी संप्रदायों के प्रति समादर समभाव के सत्यनिष्ठ साधक थे उनका व्यक्तित्व बहुमुखी प्रतिभा से संपन्न था प्रश्न नंबर सात नीचे दिए गए विरुद्धार्थी शब्दों के सही जोड़ वाले शब्द कोष्टक में से ढूंढकर ब विभाग में लिखकर उदाहरण अनुसार उन शब्दों का वाक्य में प्रयोग कीजिए अः आपने उदाहरण अनुसार विरुद्धार्थी शब्द शोधी ने लिखवाना आदर तो अनादर स्वकाज तो परकाज बुरा तो अच्छा सत्य तो असत्य बड़ा तो छोटा प्रेम तो नफरत मृत तो जीवित दूर तो नजदीक आ रीते लखी शिकए त्यारबाद आदर तो अनादर हवे वाक्य प्रयोग कर स्वकाज तो परकाज वाक्य बनावी शकाय हमेशा स्वकाज करना चाहिए हमें हमेशा परकाज करते रहना चाहिए बे बुरा तो अच्छा हमें बुरा काम नहीं करना चाहिए हमें अच्छा काम करना चाहिए सत्य तो असत्य वाक्य बना विशु हमेशा सत्य का साथ देना चाहिए हमें असत्य का साथ नहीं देना चाहिए पाँच बड़ा तो छोटा वाक्य बना विशु सूरत बड़ा शहर है अमरेली छोटा शहर है प्रेम तो नफ़रत वाक्य बना विशु हमें सबसे प्रेम भाव रखना चाहिए हमें किसी से नफरत नहीं करनी चाहिए त्यार पीछे सात मृत तो जीवित वाक्य बना विशु वो मृत पशु है वो जीवित पशु है आठ दूर तो नज़दीक वाक्य बना मेरा घर पाठशाला से काफ़ी दूर है मंदिर मेरे घर के नज़दीक ही है प्रश्न नंबर आठ परिभाषा पूर्ण कीजिए आपेली परिभाषा पूर्ण करवानी चाहिए वाक्य में संज्ञा के जिन शब्दों से प्रश्न किया जाए वे गया सर्वनाम कहलाते हैं वे प्रश्नवाचक सर्वनाम कहलाते हैं वे वाक्य में संबंध बताने वाले सर्वनाम को संबंधक सर्वनाम कहते हैं પ્રશ્ન નંબર આઠ બ વાક્યો મેં રેખાંકિત શબ્દ પ્રશ્નવાચક ઓર સંબંધવાચક સર્વનામે ઉમે ગઈ તારીકા મેં વર્ગીકૃત કીજે અહીંયા છે આપણે પ્રશ્નવાચક અને સંબંધવાચક સર્વનામમાં વર્ગીકરણ કરવાનું છે પ્રશ્નવાચક સર્વનામમાં લખી શકાય કોણ કિસે ક્યા કિસે કિસને સંબંધવાચકમાં જૈસી દ્વૈસી ઉસ્કી વહ तरबाद प्रश्न नंबर नौ आप संयुक्त कुटुंब में रहना चाहेंगे या विभक्त कुटुंब में क्यों मैं संयुक्त कुटुंब में रहना पसंद करता मनुष्य को अपने विकास के लिए समाज की आवश्यकता है इसी आवश्यकता की पूर्ति के लिए परिवार का उदय हुआ है संयुक्त परिवार के प्रत्येक सदस्य की सुरक्षा की जिम्मेदारी परिजन मिलजुल कर निभाते हैं संयुक्त परिवार में सदस्यों की संख्या अधिक होने के कारण कार्यों का विभाजन आसान हो जाता है संयुक्त परिवारों में बच्चों के लिए सर्वाधिक सुरक्षित और उचित शारीरिक एवं चारित्रिक विकास का अवसर प्राप्त होता है संयुक्त कुटुंब में विपत्ति के समय पूरे परिवार के सहयोग से आसानी से मुश्किल का सामना किया जा सकता है અહીં પાઠ આઠના પ્રશ્નોના જવાબ પૂર્ણ થશે વિદ્યાર્થી મિત્રો ધોરણ સાતના હિન્દી વિષયની સ્વયધન પોથીના તમામ પાઠના પ્રશ્નોના જવાબના વિડીયો આપણી ચેનલ પર ઉપલબ્ધ છે જે તમે ધોરણ આઠના સ્વયધન પોથી નામના પ્લેલિસ્ટમાંથી મેળવી શકો છો પ્લેલિસ્ટની લિંક વિડીયોના ડિસ્ક્રિપ્શનમાં પણ મળી રહેશે થેન્ક યુ દોસ્તો એજ્યુકટેકનો ચેનલ તરફથી વિડીયો નિહાળવા બદલ આપનો આભાર આવા બીજા વિડીયો નિહાળવા માટે અમારી યુટ્યુબ ચેનલ એજ્યુકટેકનો અત્યારે જ સબસ્ક્રાઈબ કરો આભાર દોસ્તો